और बड़ी खुशी हो रही है। काफ़ी दिन बाद बारिश हुई है। 1 मई को हुई थी और सर्दी लग रही थी। वेलकम टू FM लाइफस्टाइल। आज का मौसम ज़बरदस्त। वीडियो का आगाज करता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। देखें जी, अल्लाह की रहमत बरस रही है और माशाल्लाह आज का जो दर्जा हरारत है, अभी तो मुझे जैसे ठंड लग रही है। इतने मज़े की बारिश है। मैं वैसे भी अभी बाइक में आया हूँ ड्यूटी से, तो गीला था तो ठंड ठंड सी लग रही है। और 42 तक दर्जा हरारत गया है और इतनी शदीद गर्मी थी कि आज बहुत दिनों बाद रात को लाइट ना गई तो सुकून से सोएंगे। और माशाल्लाह बकरियां भी खुश हैं और मौसम आप देख सकते हैं, मज़ेदार बारिश दिखाएं जी, बरस रही है और बड़ी खुशी हो रही है। काफ़ी दिन बाद बारिश हुई है। 1 मई को हुई थी और सर्दी लग रही थी। उसके बाद सब लोग कहें ओए मई आ गया है, और जी नहीं हुई, गर्मियाँ नहीं शुरू हुई। और 2-3 दिन बाद ऐसी गर्मियाँ शुरू हुई कि मज़ा आ गया। तो जी पंजाबी जो ब्लॉग था उस पर मुझे बहुत सारे लोगों ने अच्छा रिस्पॉन्स दिया है, कमेंट भी किए हैं फेसबुक पे भी और यूट्यूब पे भी। बहुत शुक्रिया आप सबका, थैंक यू। मेरे साथ रहें। आज बस शुगल मेला ही लगाऊंगा क्योंकि मैंने अभी जाना है आगे दूसरे काम पे और टाइम मेरे पास शार्ट है। इस टाइम में आता हूँ थोड़ी देर, घर में नहा धो के फ्रेश होके चेंज करके तो जिम। तो इंशाल्लाह आज बस ये बकरियों का आपको मूड चेक कराते हैं। खुश खुश हैं, आ जाएं जी। खुरियाँ गीली हुई हुई हैं, खुरियाँ नहीं साइड पे की। हमने इनके लिए ये बंदोबस्त किया हुआ है कि जब बारिश होती है इस तरफ भी पेनाफ्लेक्स लगी हुई है, यहाँ पे भी पेनाफ्लेक्स लगी हुई है, ये अंदर सेफ रहती हैं। और बहुत ज़्यादा अगर यहाँ तक बारिश आ जाए, नीचे कच्ची जगह जो हमारी ख़राब हो, फिर हम अंदर फटे शटे डाल के दरवाज़ा खुला छोड़ देते हैं। जिसका दिल चाहे अंदर बैठती है, जिसका दिल चाहे बाहर आती है। और ये मेरी बरका, मेरी शहजादी। अच्छा जी, चले वीडियो बन ही रही है तो थोड़ा सा फिर मैं वो कुर्बानी के बकरों के वाले से थोड़ा सा फिर शेयर कर देता हूँ। अभी मैं एक वीडियो देख रहा था कि एक बंदे ने बैल बेचा, वेड़ा जिसको कह लें आप, तो उसको जो है ना उन्होंने सिर्फ तूड़ी खिला के और मुंह में पाइप लगा के ना पानी सही उसको पानी पिला के ना तो उन्होंने सेल कर दिया। जिसने ख़रीदा वो बेचारा परेशान, और आगे फिर उसने किसी और से मशवरा किया और उन्होंने जो है वो दिखाया कि भाई ये अब इसको ये इतनी ड्रिपें लगी हैं और ये मामलात हुए हैं, उसको कब्ज़ हो चुकी है, पेशाब कर रहा है सिर्फ छोटा और खा पी कुछ नहीं रहा। तो आप भी जब जानवर लें तो ऐसे, ये देखें ये है मेरी घर की हैं, अभी इनके पेट देखें आप, ये खा पी के जो है ना रजी भी कह लें, ये रजी हुई हैं माशाल्लाह, एक्टिव हैं। अभी इनको और खाना डालें और भी खाएंगी, ठीक है। तो जो बेचने के लिए आए हुए होते हैं ना, उनमें आप ये चेक कर सकते हैं, जो ये देखें इसने खाना खा के पेट भरा हुआ है इसका पेट दब नहीं रहा, प्रेस नहीं हो रहा, ये देखें अंदर खाना है। और जब आप खरीदने जाएं तो जब इनका पेट जो पानी पिला के फुलाया होता है ना, उसको हाथ लगाएंगे वैसे नरम नरम प्रेस होगा अंदर। इन चीज़ों में चेक कर लें, दांत अच्छी तरह चेक कर लें, सिंग चेक कर लें, क्योंकि कुर्बानी आपकी नियत होती है, आपके पैसे ज़ाया ना हो। कुछ लोगों ने टूटा हुआ सिंग दोबारा जोड़ा हुआ होता है और कुछ जो गड़बड़ होती है उन्होंने बेचना होता है, वो कोशिश उनकी होती है कि हमें नुकसान ना हो। और ये जो बेईमानी में आ जाता है कि आप सारा साल उसको अच्छा खाना ना खिलाएं जानवरों को और बेचने से पहले उनको पानी पिला लें या कोई ऐसी चीज़ें खिला लें या ऐसे इंजेक्शन लगा लें कि जिससे वो मोटे ताज़े नज़र आएँ और जो लेके जाए बेचारा उसका नुकसान हो। तो मैं जो बेचने वाले हैं इनसे भी गुजारिश है यार, को थोड़ी सी मेहरबानी करो। आप इतना साल उसको पालते हो, आखिर में जो अपनी कमाई है उसको आराम कर देते हैं आप, ठीक है। खुद भी हलाल खाएं, लोगों की जो कुर्बानी है उसको भी ज़ाया ना होने दें और बारिश भी इंजॉय करें। आज सब लोग जो है ना पकौड़े शकोड़े बनाएं खाएं, हम तो डाइट करते हैं, हम पकौड़े खाते नहीं हैं। हाँ मेरी वाइफ अगर बना दे खड्डी हलवा तो वो मैं नहीं छोड़ता, भावें प्रेस पे हूँ। तो इंशाल्लाह अभी पीऊँगा बकरी के दूध की चाय, और अल्लाह ने चाहा तो नेक्स्ट अभी कल की जो वीडियो होगी उसमें पंजाबी में कोई मौजू आपके लिए लेके आऊँगा। आज तो मेरा पहली प्रोग्राम था कि मैं आज शुगल मेला करूँगा, वैसी इंटरटेनमेंट मौसम के हवाले से।
तो खुश रहिए, आबाद रहिए, दुआओं में याद रखिए। बहुत शुक्रिया एक बार फिर आप सबका कि आप लोग मेरी वीडियो देखते हैं, लाइक करते हैं और कमेंट करते हैं। अल्लाह आपको खुश रखे, सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए, मेरे जानवरों में खैर बरकत अता फरमाए, इनमें इजाफा फरमाए। और अगले साल इंशाल्लाह मैं कुर्बानी के लिए, बल्कि मैं कल आपको अपना जो पिछले साल मैंने जो कजला दुम्बा, कजला लेला कहल हैं, दुम्बा कहल हैं, कुछ लोग लेला कहते हैं, कुछ दुम्बा कहते हैं, तो वो मैंने जो कुर्बानी की उसकी मैं उसके बारे में आपको बताऊंगा कि 14-15 महीने मैंने रखा और बहुत ज़बरदस्त उसने वेट गेन किया और बड़ा प्यारा मेरी आवाज़ पे मुझे ढूंढ लेता था। मैं छुपता था जब बाहर ग्राउंड में लेके जाते खेलने के लिए, और तो वो अच्छे तरीके से जो है ना, बच्चे भी कहते थे पापा ये क्या आपकी आवाज़ से जहाँ जाते हैं आपको ढूंढ लेता है। तो इतना प्यारा सा मैंने छोटा सा लाया था 2 महीने का, और तकरीबन उसको मैंने 14 महीने रखा, फिर अल्लाह की राह में कुर्बान किया। वो इंशाल्लाह आपके साथ उसकी भी वीडियो भी तस्वीरें भी शेयर करूँगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। वेदर देखें, ये देखें जी आज का व्यू, वेदर देखें, ज़बरदस्त मौसम हो गया है। मैंने बारिश थी और उसके बाद आप देख सकते हैं इस्लामाबाद का मौसम ठंडा ठंडा।